ବର୍ତ୍ତମାନର ବଡ଼ ଖବର ପାଣିପାଗ को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज आग को राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबा संभावना एपटे भयंकर तुषारपात नेला 30 जीवन जानिबा डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ वीडियो देखचोंदे पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेम निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखर आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतो तेबे माड़ी आसुची भयंकर तुषारपात एबे आग को राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबा संभावना राज्यर अभ्यंतरण और पश्चिम ओडिशार किछि किछि अंचल रे ठंडार प्रकोप बहुमात्रा रे जारी रहिछे हेले उपकूल ओडिशा रे रातिर तापमात्रा बढ़िछि आसंता काली सकाळु राजधानी एवं एहार आखपाख अंचल रे घन कुहुड़ी रहिबो दिनर सर्वोच्च तापमात्रा 32 डिग्री और सर्वनिम्न रातिर तापमात्रा 14 डिग्री मध्य रहिबो सेपरि आसंता काली बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर अनुगुल ढेंकानाल कलाहांडी कंधमाल सुंदरगढ़ खोर्धा और पुरी जिलार किछि अंचल में घन कुहुड़ी दृश्यमान होबार संभावना रही है तेज आग को राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबार संभावना रही बेले आज शीत आहरी कमिज बोली पूर्वानुमान कर भुवनेश्वर स्थित पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सेबड़े घन कुहुड़ी गाड़ी चालकों को सतर्क सूचना जारी कर गाड़ी चालना यह समय सतर्कता सहित अवलंबन करने कहुई एपटे भयंकर तुषारपात नेउछि जीवन अमेरिका बर्तमान एक भयंकर तुषारपातर सम्मुखीन होउछि जहाँ लक्ष लक्ष अमेरिकन को ठंडा एवं बिना विद्युत रे आउ एक राति बिताइबाकू बाध्य करुछे तेज आज तुषारपात देशर उत्तर पूर्व भाग में अधिक तुषारपात आनिछे जेतेबेले दक्षिणर किछि अंश बरफ रे आच्छादित होइछे एही समय ठंडा जोगु अति कम 30 जनक मृत्यु होइथवा देखिବାକୁ मिलिछे आर्कान्सासरू न्यू इंग्लैंड पर्यंत 2100 किलोमीटर अंचल रे एक फुट्रु अधिक तुषारपात जोगु यातायात ठप हो जाइए तेज आज दिन विमान चलाचल बातिल कर स्कूल गुड़िक बड़ धरणर बंद कर जातीय पाणीपाग सेवा NSW अनुजाई पिट्सबर्गर उत्तर में 20 इंच पर्यंत तुषारपात होता तेबे गतकाली राति मंगलवार पर्यंत तापमात्रा -31 डिग्री सेल्सियस को ह्रास पाई न्यूयॉर्क सहर में सेंट्रल पार्क रे 11 इंच तुषारपात रेकर्ड कर जहाँ किसी वर्ष मध्य सर्वाधिक तुषार झड़ प्रबल ठंडा आणुचे मध्य पश्चिम दक्षिण एवं उत्तर पूर्व में तापमात्रा शून्य स्तर को खसी जाइए निम्न 48 राज्य में हाराहारी सर्वनिम्न तापमात्रा -12.3 डिग्री सेल्सियस को ह्रास पाइबार आशा कर पूर्वतन जातीय समुद्र एवं वायुमंडलीय प्रशासन वैज्ञानिक रियान माउ कहते फ्लोरिडारे रेकर्ड गरम जातीय हाराहारी को आहरी ह्रास पाइबारु बाधा देउछि फाइटवेयर.com अनुजाई गतकाली सारा देश में 8000 रु अधिक विमान प्रभावित होता विमान चलाचल संस्था सीरियम अनुजाई रविवार 45% अमेरिकार विमान बातिल कर